हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बोलने वाला हूँ इंडिया की टॉप 10 ड्राई कॉफ़ सिरप के बारे में और बोलूँगा कब देना है, कितना एमएल तक देना है। तो चलिए शुरू करती है। सो गाइस, इसी तरह मेडिसिन का नॉलेज रखने के लिए वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पर। अल्लाह हाफिज़।